हेलो फ्रेंड्स, मैं पूजा आप सभी का पूजा की हेल्दी रसोई में स्वागत करती हूँ। आज मैं बनाने जा रही हूँ ओट्स की टिकिया। इसके लिए मैं उपयोग करूँगी 1 कटोरी ओट्स, 3 उबले हुए मैश किए हुए आलू, आधी कटोरी पोहा, 1 कटोरी मटर, धनिया की कुछ पत्तियाँ बारीक कटी हुई, 1 मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज, हुई 1 गाजर, 1 हरी मिर्ची, सौंफ, नमक, जीरा, अमचूर पाउडर और किशमिश के कुछ दाने और ऑयल। इसको बनाने के लिए एक बाउल ले लेती हूँ। इसमें ओट्स, पोहा डाल देती हूँ और इसमें थोड़ा सा तो पोहा डालने के बाद में अब मैं इसमें पानी डाल देती हूँ। पानी इसमें ज़्यादा लगेगा क्योंकि अभी इसमें ओट्स भी फूलेंगे, पोहा भी फूलेगा, तो इसके लिए हम थोड़ा अतिरिक्त पानी का प्रयोग करेंगे और इसको कम से कम 15 मिनट के लिए रख देंगे। आपको तो पता ही होगा, ओट्स बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, बहुत ही पाचक होता है। इसमें हाई फाइबर्स और लो फैट होता है और कैलोरीज भी कम होती हैं, जिसको सभी लोग खा सकते हैं। जो अगर फैट कम भी करना चाहते हैं वो भी इसको खा सकते हैं। बहुत ही डाइजेस्टिव होता है ये और सभी को बहुत ही पसंद आता है। मैं इसे 15 मिनट के लिए ऐसे ही रख देती हूँ। ओट्स और पोहे को 15 मिनट हो चुका है। अब हम इन्हें चेक कर लेते हैं कि ये फूल गए हैं कि नहीं। ये फूल तो गए हैं ये, लेकिन ये अभी सूखे हुए हैं काफ़ी, तो इसके लिए हमें पानी ऐड करना होगा। इसके पहले हम उपयोग में आने वाली सामग्री ऐड कर लेते हैं, इसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। इसके लिए सबसे पहले हम मिर्ची डालते हैं, इसमें सौंफ, जीरा, कटी हुई बारीक प्याज, गाजर, मैश किए हुए आलू, धनिया की पत्तियाँ, अमचूर पाउडर, मटर, स्वाद अनुसार इसमें नमक डलेगा। अब हम इस मिक्सचर में थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और फिर ज़रूरत जितनी लगेगी उतनी पानी इसमें और ऐड करते जाएंगे, क्योंकि इसमें बहुत ही अभी। अब हम इन्हें अच्छे से मिला लेते हैं। ये मिक्सचर में हमें उतना रखना है जितने में हमारी कोई भी टिक्की बन जाती है। ज़्यादा पतला नहीं करना है, नहीं तो हम टिक्की का शेप इसको नहीं दे पाएंगे। ये एक बहुत ही हेल्दी फूड है। इसमें हमने वेजिटेबल्स भी ऐड कर दिए हैं, पोहा भी है जिसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में कार्बोहाइड्रेट होता है जो कि एनर्जी देता है। ओट्स है तो जो फ़ायदेमंद है वो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। और शोध से ये भी मालूम चला है कि ओट्स के अंदर ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो कि मेमोरी लॉस को कंट्रोल करते हैं। यानी कि अगर हमारी एज बढ़ती जा रही है तो हमें रेगुलर रूप से ओट्स का प्रयोग करना चाहिए, उससे हमारा मेमोरी लॉस नहीं होगा। अब हम टिक्की बना लेते हैं, हाथ में तेल लगा लेते हैं। कुछ टिक्की में किशमिश भी लगाएंगे क्योंकि ये बच्चों को बहुत पसंद आती है, तो बच्चे भी इसको खा सकें, इसके लिए हम इसमें कुछ किशमिश लगाएंगे। ये देखिए हमारी टिक्की बन करके तैयार है। इस तरह से हम सभी टिक्की बना करके रेडी कर लेते हैं। अब हम पैन को गर्म करने रख देते हैं। पैन को गर्म करने के लिए रख दिया है हमने। अब इसमें हम थोड़ा सा तेल लगा लेंगे।
तेल लगाने के बाद में हमने जो बनाई हुई टिक्कियाँ रखी हुई हैं, हम इसको इस पैन में रख देते हैं। ये टिक्की को हम धीमी आंच में पकने के लिए रख देते हैं। ये हेल्दी टिक्की खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। इसको हम चटनी के साथ में, केचप के साथ में खा सकते हैं, दही के साथ भी खा सकते हैं इसको। अब हम इसको ऐसे धीमी आंच में पकने देते हैं। ये देखिए हमारी टिक्की इस साइड से पक चुकी है, तो हम इसको पलटा देते हैं। एक करके पलटा देंगे। ये देखिए बहुत अच्छी हमारी गोल्डन ब्राउन टिक्की पक चुकी है। ये हमारी बच्चों वाली किशमिश की टिक्की। ये टिक्की बच्चों को बहुत पसंद आती है। मेरी बेटी के लिए तो मैं ऐसे ही टिक्की बनाती हूँ, तभी वो खाती है उसे। हम चेक कर लेते हैं कि हमारी टिक्की दूसरी साइड से भी पक गई है या नहीं। उसके लिए हम इसको पलटा करके देख लेते हैं। हमारी टिक्की दूसरी साइड से भी पक चुकी है, गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसको पेपर पे निकाल लेते हैं, जिससे इसमें एक्स्ट्रा जो भी तेल है वो निकल जाएगा। वैसे तो टिक्की बनाने में बहुत ही कम तेल का उपयोग होता है, लेकिन इसके बावजूद भी अगर थोड़ा भी एक्स्ट्रा जो ऑयल है हम उसको निकालना चाहेंगे, क्योंकि हम यहाँ पे बहुत ही हेल्दी डिश बना रहे हैं जिसमें हम तेल बहुत कम उपयोग करना चाहते हैं। ये देखिए हमारी टिक्की बन करके तैयार हो गई है, जो कि देखने में बहुत ही अच्छी लग रही है, बहुत ही अट्रैक्टिव लग रही है, बहुत ही टेस्टी बनी हुई है। हमारी ओट्स की टिक्की बन करके तैयार हो गई है। ये देखिए कितनी ही अच्छी बनी हुई है हमारी ओट्स की टिक्की, जिन्हें मैंने ग्रीन चटनी और सॉस के साथ सर्व किया है। अब मैं फिर से आपको किसी हेल्दी और टेस्टी डिश के साथ वापस मिलूँगी। जब तक के लिए नमस्कार, शुभ रात्रि।